Good morning, children. Today in EVS, we are going to start a new chapter, lesson 10, soil. जब आप ये वर्ड सुनते हो ना soil, आपके दिमाग में बहुत सारे पिक्चर्स आते होंगे, isn't it? Like mud, clay, sand, it comes or not? So children, today in this chapter, we are going to discuss about what do you mean by soil. Soil क्या होता है? उसकी फॉर्मेशन कैसे होती है. देर आर मैनी डिफरेंट लेयर्स ऑफ सॉइल के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे. देन वॉट इज सॉइल इरोशन, हाउ कैन वी कंजर्व द सॉइल, हम अपने सॉइल को कैसे बचा सकते हैं, बहुत और ज़्यादा कैसे प्योर बना सकते हैं फॉर ग्रोइंग क्रॉप्स. क्लियर? So let's start, children. It's a very interesting chapter. You will be knowing about many new things in this chapter. So soil is one of the most precious gift of nature. Soil jo hai wo hamare nature ka sabse zyada precious gift hai. Because most of the activities jo hai na wo soil ke through hi hoti hai. Even hamari existence. हमारी एग्जिस्टेंस है. विदाउट फूड कैन वी सर्वाइव? नो. फॉर फूड वी आर टोटली डिपेंडेड ऑन क्रॉप्स. और क्रॉप्स कैसे ग्रो होते हैं? सॉइल के हेल्प से. सो इफ सॉइल डजेंट एग्जिस्ट, क्रॉप्स ग्रो पाएंगे? नो. और अगर क्रॉप्स नहीं ग्रो होगा तो हमें फूड कहाँ से मिलेगा? सो चिल्ड्रेन, सॉइल इज वन ऑफ द मोस्ट प्रीशियस गिफ्ट ऑफ नेचर, जिसे नेचर ने हमें गिफ्ट के रूप में प्रेजेंट किया है. It provides the support and nourishment that plants need in order to grow. जैसे हम human beings को grow करने के लिए crops और food की ज़रूरत होती है ना, उसी तरह God ने plants के लिए, you can say, for growing plants, जो plants अच्छे से grow हों उनके help के लिए support मिले उनको, so God has created soil. Now all living things depend on plants for their food. So we can say the existence of all creatures is possible on the earth because of what? Soil, children. So agar soil nahi exist karta to shayad aaj hum human being bhi exist nahi karte. You can take birth, no doubt. Ab birth lekar is world mein aa gaye, lekin aap grow kaise karoge, exist kaise karoge without food and crops? It's compulsory. So agar soil nahi hota to crops nahi grow hota. So children, that is why it is said बहुत ही ज़्यादा precious gift है जो God ने हमें provide किया है, जिसे हमें संभाल कर अच्छे से रखना चाहिए. Now formation of soil, soil का formation कैसे हुआ? Soil is formed by the breaking down of rocks into tiny particles. This process took over thousands of years. बड़े बड़े जो rocks होते हैं ना, mountains होते हैं, वो जब pieces में crack होते हैं, टूटते हैं, तो उनसे छोटे छोटे टाइनी पार्टिकल्स आते हैं बाहर, और वही टाइनी पार्टिकल्स जो हैं वो सॉइल के रूप में फॉर्म होते हैं. बट चिल्ड्रेन, इसके लिए थाउजेंड्स ऑफ इयर्स लगता है, देन ओनली सॉइल इज फॉर्म्ड. नाउ फर्स्ट कंटिन्यूस एक्सपोजर टू द सन, विंड, रेन, स्नो एंड फ्रॉस्ट डेवलप्ड क्रैक्स इन लार्ज रॉक्स. रेन वाटर सीप्ड इनटू दीज क्रैक्स. Remains of dead plants and animals also got deposited there. As moisture and nourishment were available, some plants grew in these cracks. As the plants grew bigger, their roots forced the cracks wide open. Finally, the rocks broke into smaller pieces, and this process is called the weathering of rocks. जो अभी मैंने आपको बताया ना कि सॉइल कैसे फॉर्म हुआ था, रॉक से. तो बड़े बड़े रॉक्स जो माउंटेन्स होते हैं ना, जब वो ब्रेक डाउन करते हैं, लैंडस्लाइड्स होते हैं और समटाइम्स अर्थक्वेक्स आता है, तो आपने देखा होगा ना कि जो रॉक्स होते हैं बड़े बड़े और माउंटेन्स होते हैं, वो अपने प्लेस से रिमूव हो जाते हैं, ब्रेक डाउन हो जाता है, टूटकर पीसेस में कन्वर्ट हो जाते हैं. तो वो धीरे धीरे उनके जो रिमेन्स रहते हैं, डेड प्लांट्स रहते हैं, वो उसमें ग्रो होना स्टार्ट हो जाते हैं, और सबके मिक्सचर को कंबाइन करके आफ्टर मैनी ईयर्स, और इस प्रोसेस में बहुत ज़्यादा थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स लगते हैं, व्हाट टू फॉर्म सॉइल, चिल्ड्रेन. क्लियर?
Now the process of breaking of rocks continued to form finer particles. Some parts of these rocks were blown away by the wind and some were carried away by rivers. Thus, they were spread over wide areas. Now plants grow roots among these particles and bind them together. वो जो particles जो छोटे छोटे rocks के mountains के break down करके फैल गए थे ना land पे, तो वहाँ पर क्या हुआ कि धीरे धीरे वो क्या है एक दूसरे में bind up होने लगे. Okay, और bind उनके जो particles थे bind up होने लगे और उसके अंदर छोटे छोटे plants के roots grow होना start किए. When plants or animals die, their residue mix with the soil and make it fertile. तो कोई भी soil fertile कैसे होता है, जब कोई dead animals, human beings या फिर plants जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं, dead हो जाते हैं, तो वो फिर से आपने देखा होगा ना leaves, children especially, good example to explain you people, जो leaves shed होकर गिरते हैं ना trees में से या plants में से, तो हमें क्या करना चाहिए, आप आपके जो गार्डन है ना, गार्डन के कॉर्नर में एक आप बड़ी से गड्ढे को डग कर लीजिए और उसमें सारा जितना भी डस्ट आता है या फिर घर में वेजिटेबल्स के जो पील्स होते हैं और लाइक दिस ओनली मैनी पार्टिकल्स आदे जो घर से निकलते हैं, तो इन सब को या फिर जो जिसे हम लोग डस्टबिन में गार्बेज कहते हैं ना, तो उसे वहाँ ना डालकर अगर उस गड्ढे में आप उसको फिल कर दोगे सारे को, और जब वो पूरा फिल हो जाता है तो उसको फिर से मड से आप कवर कर दो. ओके, एंड आफ्टर फ्यू मंथ्स यू कैन फाइंड, हार्डली 3 to 4 months के बाद जब आप उसे डिग करोगे ना, तो आप देखोगे ऑल द थिंग्स विच यू हैव हिडन अंडर द मड, वो क्या हुआ, वो एक बहुत ही अच्छा फर्टाइल मैन्यूअर के रूप में फॉर्म हो गया है, which helps in growing other plants even. Clear? Now the next topic is layers of soil, children. Okay? अभी तक हमने पढ़ा कि soil कैसे form होता है, अब we are going to study about the different layers of soil. Soil के बहुत सारे layers होते हैं. So soil is made up of many layers and these layers are often called horizons. क्या कहते हैं हम उसे, horizons. Depending on the type of soil, there may be several layers, but there are 3 main layers which are present in all the soil. Common hote hain jo important hote hain layers. The first is the topsoil, then the subsoil, and the last is the bedrock. Clear? Kaun kaun se hain? Topsoil, subsoil, एंड द बेड रॉक. ये जो हैं ये हर हर सॉइल के लेयर्स में प्रेजेंट आपको मिलेंगे. नाउ सी द पिक्चर, इट्स गिवन ओवर हियर चिल्ड्रेन. ये बहुत ही अच्छा एंड इम्पॉर्टेंट पिक्चर है, वो बहुत कुछ डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है अबाउट द डिफरेंट लेयर्स ऑफ द सॉइल. द फर्स्ट वन, ये जो फर्स्ट वाला है ना, दिस वन चिल्ड्रेन, दिस इज नोन एज ह्यूमस. वेट, दिस लेयर, ये जो पर्टिकुलर ऊपर वाला जो लेयर है ना, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इट इज़ नोन एज ह्यूमस. इट इज़ द सर्फेस लेयर ऑफ प्लांट रिमेन्स सच एज लीव्स एंड ट्विग्स. इट इज़ थिकर इन एरियाज सच एज फॉरेस्ट. फॉरेस्ट में आप देखेंगे, घर पे तो आपकी गार्डन में अगर कचड़े हो रहे हैं, लीव्स हैं, फिर आपके प्लांट्स के या ट्रीज के छोटे छोटे जो ब्रोकन पीसेस रहते हैं, रिमेन्स जो रहते हैं, ट्विग्स जो रहते हैं, उसे तो आप क्लीन करते हो, ब्रूमिंग करके क्लीन कर देते हो, बट इन फॉरेस्ट इट्स नॉट पॉसिबल. वो तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं, तो वो क्या होता है, वापस से लैंड में मिक्स हो जाता है, धीरे धीरे वो डिग हो जाता है अंदर, तो फिर क्या होता है, इट इज़ थिकर इन एरिया सच एज फॉरेस्ट. फॉरेस्ट में आपको थिक एरियाज में ये फॉर्म होते हुए पाए जाएंगे. नाउ द नेक्स्ट लेयर चिल्ड्रेन, दिस पर्टिकुलर लेयर, इट इज़ नोन एज व्हाट, टॉप सॉइल. उसे हम क्या कहते हैं, सॉइल का सबसे टॉप वाला जो लेयर होता है उसे हम टॉप सॉइल कहते हैं. इट इज़ ऑल्सो कॉल्ड द ए हॉरिजॉन. ओके, इट इज़ थिक एंड डार्क इन कलर. दिस लेयर इज़ मेड अप ऑफ manure, leaves and decaying plants and dead animals. किन किन चीज़ों से ये layer बनता है, manure से बनता है, leaves से बनता है and decaying plants and dead animals. Some air is also present in the topsoil. The roots of many plants are found in this layer. जो trees रहते हैं ना, देखिए over here you can see,
कि बहुत सारे रूट्स जो फॉर्म होते हैं ना वो भी आपको इस लेयर में टॉप सॉइल में विजिबल होंगे। छोटे छोटे फ्लावर्स के जो प्लांट होते हैं ना, आप देखना वो बहुत नीचे तक नहीं जाते हैं, दे डजेंट ग्रो वेरी डीप। तो जब ऊपर का टॉप सॉइल वाला लेयर है ना, आप उसे साइड करोगे जब किसी भी प्लांट या फ्लावर प्लांट के साइड से, तो यू कैन सी द रूट्स। सो वो वाला जो पर्टिकुलर लेयर है ना, उसे हम लोग क्या कहते हैं, टॉप सॉइल। नाउ रूट्स यूजुअली ऑब्टेन देयर फूड फ्रॉम दिस लेयर। जो रूट्स है, रूट्स को जो फूड इनटेक करना होता है, ये फूड जो लेता है वो किस लेयर से लेता है, इट टेक्स फ्रॉम द टॉप सॉइल लेयर। क्लियर? नाउ द नेक्स्ट कम्स, इट इज दिस वन, दिस लेयर, ये जो बी है, दिस इज नोन एज सब सॉइल। टॉप वन इज टॉप सॉइल, मिडल वाला जो है वो सब सॉइल कहलाता है। नाउ दिस इज द लेयर बिलो द टॉप सॉइल, वो टॉप सॉइल के ठीक कहाँ होता है, बिलो में होता है। इट इज लाइटर इन कलर, इट इज मेनली मेड अप ऑफ सैंड विद अ फ्यू पीसेज ऑफ रॉक्स। देर आर ओनली अ फ्यू प्लांट्स हुज रूट्स रीच सब सॉइल। दिस लेयर मे हैव सम मिनरल्स न्यूट्रिएंट्स फॉर प्लांट्स बट इट कंटेन्स नो ह्यूमस, इसमें ह्यूमस बिल्कुल कंटेन नहीं रहता है। क्लियर? सो सब सॉइल क्या होता है, दिस इज द लेयर बिलो द टॉप सॉइल, टॉप सॉइल के ठीक नीचे होता है और लाइटर होता है कलर में, ऊपर टॉप सॉइल से थोड़ा कलर उसका लाइट होता है, और वहाँ तक बहुत ही कम प्लांट्स के रूट्स पहुँच पाते हैं। दिस लेयर, ये जो लेयर है, इसमें बहुत ज़्यादा मिनरल न्यूट्रिएंट्स होते हैं प्लांट्स के लिए। ओके, नाउ द लास्ट वन इज दिस वन, सी वन चिल्ड्रन, इसे हम लोग क्या कहते हैं, बेड रॉक कहते हैं, जो बेड होता है, यू कैन से इन अदर वर्ड्स की जैसे प्लांट्स के जो बेड होते हैं ना, वो वाला लेयर होता है, उसे हमने बेड रॉक कहते हैं। इट इज़ द लेयर बिलो सब सॉइल, ये जो लेयर है ये सब सॉइल के ठीक नीचे होता है। ओके, इट कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स, इसमें टू पार्ट्स होते हैं। द अपर पार्ट कंसिस्ट ऑफ सॉफ्ट एंड पोरस रॉक्स, इट इज कॉल्ड द पेरेंट मटेरियल, उसे क्या कहा जाता है, पेरेंट मटेरियल, बिकॉज द अपर लेयर्स डेवलप्ड फ्रॉम दिस लेयर। इसके अपर लेयर जो है ना वो डेवलप होते, ये वाला जो लेयर है ना ये डेवलप होते हैं फ्रॉम, हाउ हाउ दे आर डेवलप्ड, डेवलप फ्रॉम दिस लेयर, इसी लेयर से इसके जो अप वाले लेयर्स हैं वो सारे हेल्प से फॉर्म होते हैं। द बॉटम पार्ट इज मेड अप ऑफ अ लार्ज सॉलिड मास ऑफ रॉक्स, जो नीचे वाला एरिया है ना, दिस वन चिल्ड्रेन यू कैन सी, ये जो बिलो वाला एरिया है ना, ये किस चीज़ से फॉर्म होता है, इट इज़ मेड अप ऑफ अ लार्ज सॉलिड मास ऑफ रॉक्स। क्लियर? थैंक यू।